Yes, it has happened, sir. It has happened. And तो अभी आप पूछोगे कहाँ, कौन, कैसे, नाम क्या था उसका? But it's, darling, it is what it is. Happens is it's corruption. And a lot of time it happens. But the difference is that you should not get into it. You should be away from it. You can try for it. See, the problem is sometimes the work never happens. यहाँ तक कि करप्शन यहाँ इतना भी है, लोग देते हैं पैसे, उसके बाद भी काम नहीं होता. मतलब करप्शन की सीमा तो उससे भी पार है. क्या क्या भाई उनका कहना है कि बाकी हीरोज हैं, बंदूक गोलियां लेके घूमते हैं. देखो जैसे ही इज फेमस फॉर टॉकिंग, ओके, सो ही टॉक्स एंड दैट इज हिज एमिनेशन. आप इनको भी पूछ सकते हैं, आप हाथ नहीं चला सकते क्या? दैट इज, सो यू हैव द राइट टू राइट, राइट? दैट इज योर एमिनेशन. माय एमिनेशन इज मार्शल आर्ट, सो आई यूज इट. श्रुति, सोनिका हियर. Have you seen the Sholay movie? Yes, I have. Like almost every other Indian. Yes, I have. Okay. So Gabbar ke character se aap kitna us time you know affect hui thi, aur abhi jaise Akshay Kumar ne ek positive role mein hai abhi Gabbar ke character ko. Well, wo actually like he said, ye dono because just because of the title, aap confuse mat hoiye. Dono ekdam alag concepts films, koi connection waisa nahi hai. That film I love, of course, like everybody, and I love Gabbar as well. But is film ke jo Gabbar hai, Akshay sir is fantastic. He's fantastic in the film as always, and he's been like one of my most favorite co-stars. So it's been, this Gabbar is awesome. The movie ka naam Gabbar hai, you know, so log jo baatein kar rahe hain ki like Akshay Kumar ki movie hai, to aapka character ko kitna justify karte ki movie mein kitna important hai aur kis liye? Definitely mere liye important film hai, because I think ye film ka jo message hai bahut important hai, aur mera kirdaar jo hai, it's very interesting, something different mere liye, so I've had a great time. Matlab Mrs. Gabbar hain aap? नहीं, आई डोंट नो, शादी हुई क्या पिक्चर में? कृष्ण पूछना पड़ेगा. अजीत, अजीत ठीक है, मैं वायलेंस के बिल्कुल खिलाफ हूँ. एक्चुअली मैं आपको बताऊं कि मेरे पास प्लान यही आया था. लेट मी शेयर समथिंग विद यू गाइस. प्लान यही आया था कि एम्बेसडर को मीडिया के सामने तोड़ते हैं. नो, दैट इज नॉट द आंसर. आई सेड इट जस्ट शुड मेक अ डिफरेंस दैट वो लाल बत्ती लेके उसे फेंक दो या किक इट ऑफ. डोंट, डिस्ट्रक्शन इज नॉट द आंसर. पीपल्स प्रॉपर्टी शुड नॉट बी डिस्ट्रॉयड. आई एम अगेंस्ट ऑल दैट, बिकॉज इट इज नॉट द छोटी छोटी जो चीजें हैं पीपल्स, चाहे वो ट्रेनें हों, बसें हों, गाड़ियां हों. कई बार होता है लोग हम देखते हैं जला देते हैं खाम खाम. उसने क्या किया है? दैट इज सो चाइल्डिश. सो आई गेव अप दैट आइडिया. आई डोंट वॉन्ट टू डू इट. हाँ, लाल बत्ती है उसे तोड़ दो. एंड बेसिकली द मैटर ऑफ फैक्ट इज दैट वी आर अगेंस्ट करप्शन एंड दैट्स इट. अक्षय, अभिषेक फ्रॉम न्यूज सेंटर, क्लियरली यू आर फाइटिंग अगेंस्ट करप्शन फ्रॉम व्हाट वी सी इन द ट्रेलर्स, बट देन व्हाट इज योर प्रोफेशन? व्हाट इज गब्बर्स प्रोफेशन दैट इज शोन इन द फिल्म? आर यू अ पुलिस ऑफिसर, अ सीबीआई एजेंट, और सम सॉर्ट ऑफ रिवेंज? आई एम अ विजिलांटे. And also, we have the... I'm a professor also, vigilante. She just reminded me. Okay, also, we have India playing in the semi-finals and close to the finals. Are you excited to see Team India there? And would you want to wish our cricketers... wish them personally, I know them. but what plans? How do you plan to watch the match? Any specific? How do I plan? I plan to... Fortunately, my shooting got cancelled, so I'm going to. I'm planning to see it at home. Ajit ji, आप किस तरह से film? बोलिए, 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 बोलिए. आगे किस तरह से film promote करने का क्या strategy है आपकी promotion? देखिए, अगर इस film के बारे में एक लफ्ज कहा जाए तो वो है, ये बड़ी film है, big film. This is a big film, right? This is what our cinema is all about, and therefore, I think the promotion is already reflecting that, you know.
So I think the first leg was about creating a curiosity about what this character is. As we go forward, we'll reveal more in terms of what the film is about, and there'll be a huge lead up to the big opening, you know. So as long as we are able to maintain the three letters big, I think we'll be good. अक्षय गाने किस तरीके के होने वाले हैं इस फिल्म में, क्योंकि मुझे लगता नहीं कि आप ज्यादा डांस वांस करेंगे इस फिल्म में। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त कहा, क्योंकि ये डांस वाली फिल्म नहीं है। इसमें सडनली आप गब्बर को डांस करता नहीं देख सकते, और बेसिकली इस फिल्म के अंदर जिस जैसे रिक्वायर्ड है गिनती के तीन गाने हैं, एक तीन चार गाने हैं, एक दो बैकग्राउंड है, एंड व्हाट इट इज रिक्वायर्ड। शर्मिला संजय जी नहीं आए यहाँ पे, ये बहुत बड़ा सवाल है कि ऐसे लॉन्च पे तो जरूर दिखते हैं, राउडी में भी दिखे थे वो। ही इज बिजी विद ही वाज सपोज्ड टू पैक अप बट ही कुडंट मेक इट, सो दैट्स व्हाई ही कुडंट कम। अच्छा, दो क्वेश्चन। डायरेक्टर इज बिजी इन हैदराबाद शूटिंग, सो ही कुडंट मेक इट एंड दैट्स व्हाई ही इज। अक्षय जी, हेलो अक्षय जी, एक क्वेश्चन पूछेंगे सर। बाहर आपने फांसी वाला दृश्य दिखाया, करप्शन को फांसी देने वाली चीज आपने बताई, और आज कोइंसिडेंटली शहीद भगत सिंह को फांसी दी गई थी, तो क्या इस फांसी का कुछ कनेक्शन है उससे? मैडम, इसके साथ कोई कनेक्शन नहीं है। दैट इज अ वेरी सैड थिंग व्हाट हैपेंड इन आवर लाइफ। दैट वाज, ही वाज अ मैन वी ऑलवेज लुक फॉर। मैं भी उसी स्टेट का हूँ जहाँ से वो थे, मैं भी पंजाब का हूँ, एंड दैट वाज अ मोस्ट सैडेस्ट थिंग व्हिच हैपेंड। थैंक यू। लास्ट क्वेश्चन, ट्विंकल मैम ने शबीना ट्वीट किया कि जो है हमने सुना है कि शबीना की, एक मिनट हाँ, ट्विंकल मैम ने रिसेंटली ट्वीट किया कि नो पहले होता था कि बच्चे जो है गब्बर का नाम सुनके सुला देती थी माया, अभी मैं अपने बच्चों को बोलूंगी सो जाओ गब्बर आ रहा है तो वो जग जाएंगे कि पापा आ रहे हैं, तो व्हाट्स योर रिएक्शन हो अभी? अच्छी बात है, जल्दी सो जाएंगे ना, गब्बर आ रहा है, अच्छी बात है। सर को बोलने दीजिए ना इस बारे में कुछ। Last question, please. Sorry, ma'am. We've been hearing that Shabina was the gabbar on set, aur kafi logon ko wo bhi PWD de chuki hai. Is that true? And were you one of those, Akshay? Shabina was the gabbar in the set. Yes. That's what you said. Shabina is a very passionate producer. Inhone mere saath Rawdi Rathod bhi banayi thi. And ek film ko leke, matlab maine एक ऐसे प्रोड्यूसर से काम किया है जो कि सिर्फ एक ही फिल्म एट वन टाइम करती है, एंड शी स्पेंड्स। रावड़ी राठौड़ को बने हुए करीबन तीन चार साल हो गए हैं, 2012 में बनी थी, एंड शी केप्ट ऑन लुकिंग फॉर एक ऐसा सब्जेक्ट जो शी आल्सो बिलीव्स इन, एंड शी इज सो पैशनेट। मतलब ये एक दिन की शूटिंग नहीं होती थी जब ये शूटिंग सेट पे नहीं होती थी, एंड इट इज अ नाइस थिंग यू नो कि ऐसा लगता है कि इस फिल्म का कोई माई बाप है। कई बार होता है कि प्रोड्यूसर आता ही नहीं है, कई बार होते हैं, बहुत बार होते हैं, तो बहुत खराब लगता है। लेकिन ये लड़की की ये बात कहूंगा कि सुबह 7 बजे की शिफ्ट में ये 7:30 बजे आती थी। लास्ट में हो गया ये। अक्षय सर,